जाती है कि अगर किसी को खांसी जुकाम की शिकायत हो तो वो नजदीकी अस्पताल में अपना टेस्ट करवाएं। 2 गज की दूरी अपनाएं और मास्क का इस्तेमाल करें। भीड़ भाड़ वाली जगहों पर मत जाएं। महकमा सेहत पंच की तरफ से इतला दी जाती है कि मुल्क भर में कोरोना के केसेस बढ़, मास्क का इस्तेमाल करें। भीड़ भाड़ वाली जगहों पर मत